ब्राइट फ्यूचर एकेडमी मोरदा आप सबका हार्दिक अभिनंदन करती है। आज हम आपको साउंड ऑफ वोवल्स सिखाएंगे। साउंड ऑफ वोवल्स में 5 वोवल्स होते हैं, ए, ई, आई, ओ और यू। करीबन 40 मीनिंग हम प्रत्येक पर आपको बताएंगे और ये आप सब बच्चों को याद करना है। सबसे पहले हम ले रहे हैं ए, साउंड ऑफ वोवल्स ए। रे, आर ए वाई, रे। रे मीन्स होती है किरण। टेप, टी ए पी, टेप। टेप यानी टोटी। गेट, जी ए टी ई, गेट। गेट मीन्स दरवाजा। हेट, एच ए टी, हेट। हेट मीन्स टोपी। केट, सी ए टी, केट। केट मीन्स बिल्ली। बेट, बी ए टी, बेट। बेट मीन्स बल्ला। बैग, बी ए जी, बैग। बैग मीन्स थैला या बस्ता। मैप, एम ए पी, मैप। मैप मीन्स नक्शा। मेट, एम ए टी, मेट। मेट मीन्स चटाई। कार्ट, सी ए आर टी, कार्ट। कार्ट मीन्स गाड़ी। कार, सी ए आर, कार मीन्स कार। बार, बी ए आर, बार। बार मीन्स छड़ी। बॉल, बी ए डबल एल, बॉल। बॉल मीन्स गेंद। फॉल, एफ ए डबल एल, फॉल। फॉल मीन्स झरना। वॉल, डब्ल्यू ए डबल एल, वॉल। वॉल मीन्स दीवार। डे, डी ए वाई, डे। डे मीन्स दिन। बे, बी ए वाई, बे। बे मीन्स खाड़ी। बेबी, बी ए बी वाई, बेबी। बेबी मीन्स बच्ची। केक, सी ए के ई, केक। केक मीन्स केक। ट्रे, टी आर ए वाई, ट्रे। ट्रे मीन्स प्लेट। वे, डब्ल्यू ए वाई, वे। वे मीन्स रास्ता। तो आप जितने भी मीनिंग अभी पढ़े हैं सबके एक की मात्रा ए स्वर का हमारा। इनमें से मेन मेन को हम दोबारा रिवीजन करवा रहे हैं आपको। केट, सी ए टी, केट। केट मीन्स बिल्ली। बेट, बी ए टी, बेट। बेट मीन्स बल्ला। कार, सी ए आर, कार मीन्स कार। जार, जे ए आर, जार मीन्स जार। वॉल, डब्ल्यू ए डबल एल, वॉल। वॉल मीन्स दीवार। टोल, टी ए डबल एल, टोल। टोल मीन्स लंबा। बॉल, बी ए डबल एल, बॉल। बॉल मीन्स गेंद। फैन, एफ ए एन, फैन। फैन मीन्स पंखा। लेक, एल ए के ई, लेक। लेक मीन्स झील। फेस, एफ ए सी ई, फेस। फेस मीन्स चेहरा।
cake, C-A-K-E, cake means cake. Gate, G-A-T-E, gate means darwaza. Mat, M-A-T, mat means चटाई. Tape, T-A-P, tape means टोटी. Bag, B-A-G, bag means बस्ता. Cap, C-A-P, cap means टोपी. अब हम आपको कुछ मीनिंग और बताएंगे. F-A-L-L, fall means झरना. V-A-N, van means गाड़ी. Gate, G-A-T-E, gate means दरवाजा. Rat, R-A-T, rat means चूहा. Arm, A-R-M, आर्मी यानी भुजा. Wall, W-A-L-L, wall means दीवार. Ray, R-A-Y, ray means किरण. Way, W-A-Y, way means रास्ता. Hat, H-A-T, hat means टोपी. Tape, T-A-P, tape means टोटी. Ape, A-P-E, ape means लंगूर. Parrot, P-A-R-R-O-T, parrot means तोता. Tail, T-A-I-L, tail means पूंछ. Watch, W-A-T-C-H, watch means घड़ी. Grass, G-R-A-S-S, grass means घास. Fan, F-A-N, fan means पंखा. Mat, M-A-T, mat means चटाई. Cake, C-A-K-E, cake means cake. Man, M-A-N, man means आदमी. Tall, T-A-L-L, tall means लंबा. Lake, L-A-K-E, lake means झील.